السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب پر سلامتی ہو, اللہ کی رحمت اور برکت ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتے ہیں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. میرا بیٹا, بورڈ پوائنٹ آف ویو سے سب سے اہم ترین چیپٹر کا آغاز کر رہا ہوں, اور وہ سب سے اہم ترین چیپٹر ہے, چیپٹر نمبر 4. چیپٹر نمبر 4 کلاس 9th, چیپٹر نمبر 4 کا لیکچر نمبر 1, جس کا نیم سیلز اینڈ ٹیشوز ہے. اس چیپٹر کا نیم کیا ہے بیٹا؟ سیلز اینڈ ٹیشوز. بچوں پھر نہ کہنا خبر نہ ہوئی. ویری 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 امپورٹنٹ لانگ پلس شارٹ پر پلس ایم سی کیوز, بہت امپورٹنٹ چیپٹر ہے. ٹھیک ہے, اچھا اب نا اس کا جو 4.1 کا جو ٹاپک ہے نا, پورا 4.1 اور اس کے جو سب ٹاپکس ہیں, وہ ذرا بڑا بورنگ ہو جائے گا. ڈن, میں آپ کو 4.2 سے اسٹارٹ کروانے لگا ہوں. تو 4.2 جس کا آغاز سیل وال سے ہو رہا ہے, ٹھیک ہے, تو میرا لیکچر نمبر 1 یہاں سے آغاز ہو رہا ہے. یہ نہیں کہ میں پچھلا چھوڑ دوں گا, لیکن یہ ہے کہ 4.1 میں آپ کو اینڈ والے لیکچرز میں اس کو کروا دوں گا. تو میں نے سٹارٹ کس سے لیا ہے؟ 4.2 سے. تو آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ اپنی کتابوں پر 4.2 کا ٹاپک کھول لیں, اور وہ ہے سیل وال. ڈن بچوں, تو میں پھر بتا رہا ہوں آپ کو, 4.1 سے شروع کر رہا ہوں. یہ نہیں کہ میں 4.1 کو میں رد کر دوں گا یا 4.1 پر کام نہیں ہوگا. 4.1 بھی ہم کریں گے, لیکن اس کو اینڈ پر کریں گے, تاکہ جتنا انٹرسٹنگ سارا چیزیں ہیں اور جو امپورٹنٹ ہے وہ ہم پہلے پڑھ لیں. ٹھیک ہے بیٹا, اور ویسے بھی 4.1 کا جتنا پورشن ہے اس میں سے صرف ایم سی کیوز آتے ہیں, تو وہ پھر ہم لوگ اینڈ پہ پڑھ لیں گے. ٹھیک ہے, اب ایسا نہ ہو کہ ہم لوگ وہ آدھا آدھا گھنٹہ لگا کر ہم لوگ بڑی غنیمت سے پڑھنے بیٹھتے ہیں, تو ایسا نہ ہو کہ میں صرف پہلے دو لیکچروں میں جی آپ کو صرف ایم سی کیوز ہی کرواؤں. نہ بیٹا, میں نے اسٹارٹ وہاں سے کیا جو ایم سی کیوز شارٹ اور لانگ سب کے لیے امپورٹنٹ ہے. کلیئر ہو گیا؟ ٹائم ضائع کیے بغیر ہم لوگ آگے چلتے ہیں. تو سنیے, 4.2 کی ہیڈنگ ہے جی سیلولر اسٹرکچر اینڈ فنکشنز. اب ہم پڑھنے لگے ہیں کہ سیل کا اسٹرکچر کیا ہے اور سیل کے اندر موجود چیزوں کے فنکشنز کیا ہیں. اب میں نے بولا سیل کے اندر موجود چیزیں, تو میرا بچہ ہمیں یاد ہے لیولز آف بایولوجیکل آرگنائزیشن میں ہم نے پڑھا تھا کہ سب ایٹامک پارٹیکلز آپس میں جڑ کر ایٹمز بناتے ہیں, ایٹمز آپس میں جڑ کر بایو مالیکیولز بناتے ہیں, اور بایو مالیکیولز آپس میں جڑ کر آرگنیلز بناتے ہیں. تو جی ہاں, اب ہم اس ٹاپک میں آرگنیلز پڑھیں گے. کیا پڑھیں گے بیٹا؟ آرگنیلز. اچھا اب 4.2 میں ہم نے سیل کے آرگنیلز اور ان کے فنکشنز پڑھنے ہیں, لیکن آرگنیلز شروع کرنے سے پہلے یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ دیر آر سم اسٹرکچرز سیل کے اندر, کچھ ایسے اسٹرکچرز ہیں میرے بچے جو آرگنیلز نہیں ہیں, بٹ اسٹل, لیکن اسٹل وہ ویری امپورٹنٹ فار سیل ہیں, کلیئر ہو گیا؟ تو وہ سیل کے آرگنیلز نہیں ہیں, لیکن ویری امپورٹنٹ اسٹرکچرز فار سیل ہیں. اور وہ کیا ہے بھائی, وہ کیا چیزیں ہیں جو آرگنیلز نہیں ہیں لیکن اسٹل ویری امپورٹنٹ ہیں؟ تو بیٹا یہ اب ایم سی کیو بن سکتا ہے. ایم سی کیو بن سکتا ہے کہ وچ ون آف دا فالوئنگ از ناٹ این آرگنیل. تو آرگنیل نہیں ہے کون؟ سیل وال آرگنیل نہیں ہے, سیل ممبرین آرگنیل نہیں ہے, سائٹوپلازم آرگنیل نہیں ہے, سائٹوسکیلٹن آرگنیل نہیں ہے. تو یہ کتنی چیزوں کے میں نے نیمز لکھے ہیں جی؟ یہ ٹوٹل 4 ہیں بیٹا. یہ 4 آرگنیلز نہیں ہیں, لیکن سٹل سیل کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, تو پہلے ہم ان کو پڑھیں گے جو کہ آرگنیلز نہیں ہیں, اور پھر ہم پڑھیں گے آرگنیلز کے اور ان کے فنکشن کے بارے میں. تو پتہ لگے گا کہ ہم نے سیلولر اسٹرکچر اور فنکشن سارے کا سارا ختم کر لیا, لو جناب سیل وال سے بسم اللہ کرتے ہیں. لیں جی,
तो सेल वॉल, तो हमारा आज का जो पहला ऑफिशियल टॉपिक है वो कौन सा है जी? सेल वॉल। वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन। अब ये सारे लॉन्ग शॉर्ट यहां से लेकर एंड ऑफ द चैप्टर तक सारे के सारे लॉन्ग है बेटा, तो इन चीजों को आपने इग्नोर नहीं करना। सर अफजल प्रॉमिस कर रहे हैं बेटा, आपको याद करवाएंगे साथ साथ, हम लोग याद करेंगे, डन, टेंशन नहीं लेनी। आगे चलो, सेल वॉल बच्चा, वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू के एनिमल्स एंड एनिमल लाइक प्रोटिस्ट, एनिमल्स एंड एनिमल लाइक प्रोटिस्ट यानी कि प्रोटोजोआ वगैरह, जो प्रोटोजोन्स हैं, एनिमल्स एंड एनिमल लाइक प्रोटिस्ट में सेल वॉल नहीं होती। सेल वॉल नहीं होती किस में? एनिमल एंड एनिमल लाइक प्रोटिस्ट में सेल वॉल नहीं होती, जबकि रेस्ट ऑफ ऑल ऑर्गेनिजम्स, रेस्ट ऑफ ऑल ऑर्गेनिजम्स पजेस व्हाट? सेल वॉल। बाकी के तमाम ऑर्गेनिजम्स में सेल वॉल होती है। तो पहला जुमला हमें याद हो गया कि तमाम ऑर्गेनिजम्स में, उनके सेल्स में सेल वॉल्स हैं, किन में नहीं है? एनिमल्स और एनिमल लाइक प्रोटिस्ट में नहीं है। सो दैट वॉज पॉइंट वन एंड टू, क्लियर। पॉइंट नंबर थ्री इज, इट इज नॉन लिविंग। सेल वॉल एक मटीरियल है बस, इसमें जिंदगी नहीं है, इसमें लाइफ नहीं है। सेल वॉल ओनली मटीरियल है, एक दीवार है, एक मटीरियल है, दैट्स ऑल। इट इज नॉट लिविंग, इट इज नॉन लिविंग, इट इज नॉन लिविंग। और कोई लाइफ प्रोसेस ये ना तो कंट्रोल करता है, ना खुद को परफॉर्म करता है, इसने कोई लाइफ प्रोसेस नहीं करना, इट्स ये सिंपल और सिंपल एंड सिंपल एक दीवार है, दैट्स ऑल। नंबर फोर, सेल वॉल एक स्ट्रॉन्ग कंपोनेंट ऑफ द सेल है। सेल वॉल सेल का स्ट्रॉन्ग कंपोनेंट है। नंबर फाइव, इट इज लोकेटेड आउटसाइड द सेल मेम्ब्रेन। तो जी हां, अगर ये सेल मेम्ब्रेन है तो सेल मेम्ब्रेन के बाहर की जानिब कौन होगी? सेल वॉल। तो ये सेल वॉल है, और मेरा बच्चा जो मेन मेम्ब्रेन है ना, जिससे सेल स्टार्ट होगा, उसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे बच्चे? प्लाज्मा मेम्ब्रेन। असल में मेम्ब्रेन्स बहुत सारी हैं, और सेल के अंदर बहुत सारी मेम्ब्रेन्स जो हैं, झिल्लियाँ, मेम्ब्रेन्स जो हैं, वो सेल के ऑर्गेनेल्स भी बना रही हैं। क्या बना रही बेटा? लेकिन वो जो मेन सेल मेम्ब्रेन है ना, जिसने पूरे सेल को लपेट में लिया हुआ है, उस मेन सेल मेम्ब्रेन को प्लाज्मा मेम्ब्रेन कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे बच्चे? प्लाज्मा मेम्ब्रेन इज द मेन मेम्ब्रेन विच एनक्लोजेस द होल प्रोटोप्लाज्म। अब प्रोटोप्लाज्म क्या होता है तो थोड़ी देर बाद, ठीक है बच्चों? ले जनाब, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर अगर कोई वॉल है तो वो वॉल कौन सी है जी? वो है सेल वॉल, लोकेटेड आउटसाइड प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सेल वॉल का फंक्शन क्या है? सेल वॉल प्रोवाइड्स शेप। देखा, ये अगर मैंने एक शेप बनाई है तो वो शेप किसकी वजह से है? वो सेल वॉल की वजह से। अगर किसी सेल की इस तरह की शेप है तो वो किसकी वजह से है? सेल वॉल की वजह से। सेल वॉल प्रोवाइड्स स्ट्रेंथ यानी कि ताकत। सेल वॉल्स प्रोवाइड पुत्र प्रोटेक्शन यानी कि अंदर वाली चीजों की हिफाजत। एंड ऑल्सो सेल वॉल सपोर्ट प्रोवाइड करता है प्रोटोप्लाज्म को। किसको मेरा बच्चा? प्रोटोप्लाज्म को। तो मेरा बच्चा अंदर न्यूक्लियस, ठीक, ये न्यूक्लियस प्लस साइटोप्लाज्म, प्लस व्हाट? साइटोप्लाज्म। न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म को क्या कहेंगे भाई? प्रोटोप्लाज्म। तो प्रोटोप्लाज्म को किसने वो हिफाजत दी हुई है? किसने? सेल मेम्ब्रेन ने। और सेल मेम्ब्रेन के बाहर प्रोटोप्लाज्म को किसने सपोर्ट दी हुई है? सपोर्ट दी हुई है
सेल वॉल ने, किसने मेरे बच्चों, सेल वॉल ने सपोर्ट दी हुई है। डन हो गया, जरा यहां तक हम दोबारा रिवाइज करते हैं। सेल वॉल किस में मौजूद है जी, एनिमल एंड एनिमल लाइक प्रोटिस्ट को छोड़कर बाकी तमाम ऑर्गेनिजम्स में मौजूद है सेल वॉल। नेक्स्ट, सेल वॉल नॉन लिविंग कॉम्पोनेंट है जी। नेक्स्ट, सेल वॉल बड़ा स्ट्रॉन्ग कॉम्पोनेंट ऑफ द सेल है। नेक्स्ट, इट इज लोकेटेड आउटसाइड द प्लाज्मा मेम्ब्रेन। नेक्स्ट, इट प्रोवाइड्स शेप, स्ट्रेंथ, प्रोटेक्शन एंड सपोर्ट टू द प्रोटोप्लाज्म। इट प्रोवाइड्स शेप, स्ट्रेंथ, प्रोटेक्शन, सपोर्ट टू द प्रोटोप्लाज्म। सो वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ सेल वॉल, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ सेल वॉल। तो सेल वॉल का फंक्शन यहां आ गया, ऊपर लोकेशन थी, इट इज लिविंग और डेड, ये एमसीक्यू था। तो ये सारी चीजें हमने कर ली हैं और अब हम करेंगे कि प्लांट की सेल वॉल के बारे में आप क्या जानते हैं, प्लांट की सेल वॉल के बारे में आप क्या जानते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट, आपने कहना जनाब प्लांट्स की जो सेल वॉल है उसमें वैरायटी ऑफ केमिकल्स मिलते हैं, उनमें ढेर सारे केमिकल्स हैं जी, बड़ी वैरायटी है अंदर केमिकल्स की। कहना सेल वॉल की जो आउटर लेयर होती है, मतलब जो आउटर लेयर सेल वॉल की है, जो सेल वॉल अमूमन जो प्राइमरी लेयर, जो चलो थोड़ी देर बाद बात करते हैं, उसे प्राइमरी सेल वॉल कहते हैं। क्या कहते हैं बेटा, प्राइमरी सेल वॉल। तो जिन सेल्स का ताल्लुक सपोर्ट से नहीं है उनमें सिंपल एक ही वॉल होगी और उसका नाम होगा प्राइमरी सेल वॉल। कौन सी सेल वॉल, प्राइमरी सेल वॉल। तो प्राइमरी सेल वॉल के अंदर जो मोस्ट कॉमन केमिकल पाया जाता है, मोस्ट कॉमन केमिकल, उस केमिकल का नाम है सेल्यूलोज। और सेल्यूलोज एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। सेल्यूलोज क्या है मेरा बच्चा, एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। तो जी हाँ, आम रूटीन में अगर एक सेल है और उस सेल के बाहर जो सेल वॉल बनी हुई है वो सेल वॉल प्राइमरी वॉल होगी, खासकर अगर उस सेल का ताल्लुक फूड बनाना है या कुछ और सपोर्टिंग रोल नहीं है तो वो सिंपल प्राइमरी वॉल पर होगी। प्राइमरी अव्वलीन, प्राइमरी का मतलब अव्वलीन। तो जनाब प्राइमरी वॉल सेल वॉल की बनी हुई होगी और इट इज मोस्ट कॉमन केमिकल उसमें कौन होएगा, सेल्यूलोज। लेकिन मेरा बच्चा कुछ प्लांट सेल्स के अंदर, जरा वार भाई ये वाली डायग्राम दिखाई दे रही है, कुछ प्लांट सेल्स के अंदर जिनका सपोर्ट में रोल है, जिन्होंने सहारा देना है, उनके अंदर प्राइमरी से अंदर की जानिब एक और लेयर ऑफ सेल वॉल होती है, उस दूसरी लेयर को बोलेंगे सेकेंडरी सेल वॉल। कौन सी सेल वॉल, सेकेंडरी सेल वॉल। कौन सी सेल वॉल, सेकेंडरी सेल वॉल। तवज्जो है मेरा बच्चा। तो जिनका सपोर्ट में रोल है, जिनका किस में रोल है पुत्र, सपोर्ट में रोल है, उनमें प्राइमरी सेल वॉल के अंदर की जानिब, याद रखें बाहर प्राइमरी वॉल है तो अंदर की जानिब क्या बनेगी, अंदर की जानिब होगी जी सेकेंडरी वॉल। तो सेकेंडरी वॉल अंदर की जानिब, इसलिए कहा गया कि प्राइमरी सेल वॉल आउटर लेयर है जबकि इनर टू प्राइमरी एक दूसरी है जी, और वो कौन सी है जी, वो सेकेंडरी सेल वॉल है। एग्जाम्पल जाइलम सेल्स। कौन से सेल्स, जाइलम सेल्स स्पेशल सेल्स हैं, वाटर की कंडक्शन के साथ साथ इनका सपोर्ट में भी बड़ा अहम किरदार है। ये जिस तरह किसी बिल्डिंग में सरिये नहीं होते, इसी तरह प्लांट के तने में, मतलब उसका जो मेन ट्रंक है उसके अंदर जाइलम जो है वो सरियों का काम करते हैं और साथ साथ वाटर को भी ट्रांसपोर्ट करते हैं। तो जाइलम सेल्स हैं, तो ये सेकेंडरी सेल वॉल की पोजीशन क्या है जी, इनर टू प्राइमरी वॉल, प्राइमरी वॉल से अंदर की जानिब, प्राइमरी वॉल के वॉल से अंदर की जानिब है। और अगर कोई पूछे कि प्राइमरी वॉल किस चीज की बनी है तो बोलोगे जी सेल्यूलोज की बनी है, और अगर कोई पूछे कि सेकेंडरी वॉल किस चीज की बनी है तो कहना उसमें लिग्निन, सेकेंडरी वॉल इज मेड अप ऑफ लिग्निन प्लस सम अदर केमिकल्स। ये याद रखना, लिग्निन अकेली नहीं है, उसमें सम अदर केमिकल्स भी मौजूद हैं।
तो सेकेंडरी वॉल में लिग्निन के साथ साथ सम अदर केमिकल्स भी मौजूद हैं। एनी प्रॉब्लम हो, सम ओदी लिखा है मैंने, सम अदर कर लेते हैं, सम अदर केमिकल्स भी मौजूद हैं। तो दोबारा आ जाओ, प्लांट सेल वॉल में वैरायटी ऑफ केमिकल्स हैं। आउटर लेयर जो सेल वॉल की है वो प्राइमरी सेल वॉल है, और उस प्राइमरी सेल वॉल में मोस्ट कॉमन केमिकल सेल्युलोज हैं, लेकिन कुछ प्लांट सेल्स में प्राइमरी सेल वॉल से अंदर की जानब सेकेंडरी सेल वॉल भी होती है, एग्जाम्पल साइलम सेल्स। और इनर टू प्राइमरी वॉल सेकेंडरी वॉल होगी, और सेकेंडरी वॉल किस चीज की बनी हुई है पुत्र? लिग्निन एंड सम अदर केमिकल्स, लिग्निन एंड सम अदर केमिकल्स की बनी हुई। इजी बच्चों, दो हमसायों को एडजेसेंट बोलोगे। क्या बोलोगे? एडजेसेंट। तो टू एडजेसेंट सेल्स की सेल वॉल्स में, ये देखें, टू एडजेसेंट सेल्स की सेल वॉल में हम क्या देख रहे हैं कि सेल वॉल में सुराख हैं। क्या है मेरा बच्चा? सुराख हैं। दो हमसाया सेल्स की सेल वॉल्स में सुराख होना, पोर्स होना, और उन पोर्स से साइटोप्लाज्म का लेन देन करना। क्या करना मेरा बच्चा? लेन देन करना। पुत्र जी, पोर्स इन द सेल वॉल्स ऑफ द एडजेसेंट सेल्स, एडजेसेंट हमसाया, दो एक साथ मौजूद सेल्स के सेल वॉल्स के दरमियान पोर्स होते हैं, और इन पोर्स में से साइटोप्लाज्म इज कनेक्टेड, उनका साइटोप्लाज्म आपस में कनेक्टेड होता है। इन पोर्स को प्लाज्मोडेस्माटा कहते हैं। बेटा वेरी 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 इंपॉर्टेंट, अल्लाह अकबर, शॉर्ट क्वेश्चन हुई हुई हुई, हर दफा आते हैं, हर दफा बोर्ड में आएंगे, व्हाट इज प्लाज्मोडेस्माटा? शॉर्ट क्वेश्चन, क्या कहोगे? द पोर्स इन द सेल वॉल्स ऑफ एडजेसेंट सेल्स, पोर्स इन द सेल वॉल्स ऑफ एडजेसेंट सेल्स इज कॉल्ड व्हाट? दीज पोर्स आर कॉल्ड प्लाज्मोडेस्माटा, एंड थ्रू दीज प्लाज्मोडेस्माटा साइटोप्लाज्म ऑफ द नेबरिंग सेल्स इज कनेक्टेड। तो साइटोप्लाज्म इधर का माल उधर और उधर का माल इधर, किससे हो सकता है? बोलिए जी, प्लाज्मो डेस्माटा से। अब लास्ट पैराग्राफ इसका रह गया सेल वॉल का, मैं इसको रब करने लगा हूं और मैं लिखने लगा हूं, तो आप उतनी देर तक रीडिंग करिए अपनी किताब से, तो मैं पॉज करने लगा हूं, आप उतनी देर तक रीडिंग कर लें, आप भी पॉज कर लें, और साथ ही फिर हम कनेक्ट दोबारा हो जाएंगे। जनाब मैं वापस आ चुका हूं, तो सुनिए, लास्ट पैराग्राफ में दो अहम बातें हुई हैं, और वो पहली अहम बात जो है वो ये है कि सेल वॉल ऑफ फंजाई एंड प्रोटिस्ट, फंजाई की और सेल वॉल किसकी? प्रोटिस्ट की। इनकी सेल वॉल्स में सेल्युलोज नहीं होता, सेल्युलोज नहीं होता। तो बेटा एमसीक्यू याद रखें, इन विच वन ऑफ द फॉलोइंग कंटेन सेल्युलोज इन सेल वॉल्स? प्लांट्स इज द आंसर, नॉट फंजाई, नॉट प्रोटिस्ट, नॉट प्रोकैरियोट्स। फंजाई, प्रोटिस्ट, प्रोकैरियोट्स में सेल्युलोज नहीं है, सिर्फ प्लांट सेल वॉल्स में सेल्युलोज है। गॉट इट? तो सेल वॉल ऑफ फंजाई प्लस प्रोटिस्ट, देर इज नो सेल्यूलोज, देर इज नो सेल्यूलोज। एंड वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू, फंजाई की सेल वॉल में क्या है? काइटिन है। काइटिन भी एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है, तो काइटिन है। इसको चिटिन नहीं कह देना, मेरा रंग देखकर इसको चिटिन नहीं कह देना, इसको काइटिन कहते हैं। क्या कहते हैं मेरा बच्चा? काइटिन। तो फंजाई की सेल वॉल में काइटिन है, जबकि सेल वॉल ऑफ प्रोकैरियोट्स, क्या मेरा बच्चा? प्रोकैरियोट्स यानी कि बैक्टीरिया की बात हो रही है। किसकी? बैक्टीरिया की। तो पुत्र सेल वॉल ऑफ प्रोकैरियोट्स इज मेड अप ऑफ अ केमिकल कॉल्ड पेप्टिडोग्लाइकन, पेप्टिडोग्लाइकन, ओए पेप्टिडोग्लाइकन, जिसका दूसरा नाम म्यूरीन है। पेप्टिडोग्लाइकन का दूसरा नाम म्यूरीन है, ये जहन में रख लीजिएगा कि म्यूरीन और पेप्टिडोग्लाइकन एक ही चीज है।
ये पेप्टिडोग्लाइकन किस चीज का बना है? ये बना है अमीनो एसिड्स जो कि प्रोटीन्स बनाती हैं, और शुगर्स। तो शुगर्स प्लस अमीनो एसिड्स अगर आपस में जुड़ जाएं तो क्या बनाएंगे? पेप्टिडोग्लाइकन। तो ये यानी फ्रेंकली स्पीकिंग एक ग्लाइकोप्रोटीन है कि इसके अंदर पेप्टाइड्स के ऊपर यानी कि मैं क्या बोल पेप्टाइड चेन्स हैं, मुझे लेवल का भी ध्यान रखना होता है, अमीनो एसिड्स की चेन्स हैं जो कि क्रॉस लिंक्ड हैं किसके साथ जनाब? शुगर्स के साथ। सर अफजल की जानिब से लेक्चर नंबर 1 में इतना ही, ठीक है। कल इंशाल्लाह थोड़ा सा लंबा लेक्चर बनाएंगे, उसके अंदर डाल देंगे क्या क्या, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, उसके बाद क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी कि सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म और साइटोस्केलेटन ये इकट्ठा कर लेंगे, साइटोप्लाज्म और साइटोस्केलेटन बच्चों वाले चूचे से, और थोड़ा सा लंबा है कौन सेल मेम्ब्रेन का टॉपिक, ठीक है मेरा बच्चा। तो इंशाल्लाह ताला लेक्चर नंबर 2 में हम इन तीन चीज़ों को डिस्कस करने लगे हैं, और उसके बाद हम लोग चले जाएंगे किस में? सेल ऑर्गेनेल्स में, ठीक है बच्चों। साथ साथ याद करते चाहिए, ठीक है। अल्लाह हाफिज़। सर अफजल को इजाज़त दीजिए, बहुत शुक्रिया, जीते रहिए।